क्या आप जानते हैं चाइना के पहाड़ों पर चाय के बागानों में मोटरसाइकिल चलाना दुनिया के सबसे खतरनाक कामों में से एक है। अगर इसको चलाते समय थोड़ी सी भी गलती हो जाए तो आप गहरी खाई में जाकर गिरोगे। कभी कभी तो ये पानी में भी गिर जाते हैं। लेकिन ये महिलाएं यहाँ इतनी आसानी से बाइक कैसे चला पाती है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, ये खेती 800 मीटर की ऊंचाई पर चाइना के फुजियान पहाड़ पर की जाती है। यहाँ पहाड़ पर पतले पतले घुमावदार रास्ते बने हैं जहाँ इनको बाइक ही नहीं चलानी पड़ती बल्कि कई किलो का बोरा पीछे रखकर लाना और ले जाना पड़ता है। इस काम की ये महिलाएं सालों से प्रैक्टिस कर रही है, इसलिए अब इसमें माहिर हो गई है। और तो और ये देखिए दोस्तों, ये है दुनिया की सबसे बड़ी गन्ने की फैक्ट्री जहाँ हर दिन हजारों ट्रकों में लाखों गन्ने लाए जाते हैं। आजकल गन्नों का इस्तेमाल चीनी बनाने के लिए नहीं बल्कि गाड़ियों को चलाने में भी होता है। इससे निकलने वाले इथेनॉल को पेट्रोल में मिलाकर बायोफ्यूल बनाया जाता है।